नमस्कार, आपका स्वागत है द फ़ोन मैकेनिक डॉट कॉम पे। और जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे सामने है अभी ओपन हुआ पड़ा है आईफोन 12 जो कि आया था बैटरी रिप्लेसमेंट के लिए। इसकी बैटरी हेल्थ जो थी वो काफ़ी हद तक कम हो चुकी थी, जिसके कारण हमें इसकी बैटरी चेंज करनी पड़ी। देख सकते हैं ये है इसकी पुरानी बैटरी, कुछ इस कलर है। और इसके बदले हमने इसमें ब्रांड न्यू बैटरी डाली है, इसकी ये रही। तो अब कस्टमर की जो बैटरी परसेंटेज है वो टोटल 100% हो जाएगी। देखते हैं फ़ोन की बैटरी हेल्थ कितनी हो चुकी है वापस से। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसमें पूरी 100% हो चुकी है पूरी बैटरी दोबारा से। तो अगर आपके फ़ोन में भी कोई अदर इशू आता है या बैटरी से रिलेटेड कोई इशू आता है तो ज़रूर विजिट करिए द फ़ोन मैकेनिक डॉट कॉम पर। थैंक यू।